बेटा ये बता तू पढ़ता है? हाँ। पढ़ लिख के बड़ा होके क्या बनना चाहता है? पानी पूरी बेचना चाहता हूँ। पानी पूरी बेचना क्यों चाहता है? चाहता हूँ। क्यों चाहता है? पानी पूरी लौंडिया खाने आती है। ओह माय गॉड, तो लौंडियों का क्या करेगा तू? पटाऊंगा। पटा के क्या करेगा? कुछ भी। कुछ भी क्या? शादी करेगा उनसे? हाँ। अभी तू छोटा है, भी पढ़। पढ़ता तो हूँ। लेकिन लड़कियों पे ज्यादा ध्यान है तेरा। हाँ? हमारे देश का भविष्य देख लो कहाँ जा रहा है पानी पूरी बेचने के लिए। मतलब पढ़ लिख के कोई अच्छा काम नहीं करोगे, पानी पूरी बेचना चाहते हो। लड़कियों क्यों इतनी सज सवर के आती हो, जो बच्चे का भी दिल पिघला दिया यार तुमने। खराब तो मैं पैदा होते ही हो गया था, जब नरस ने किस करके कहा था, हाय सोना काका।